कोस्कोपिन पीडी सिरप, जो कि बच्चा और सियान में दोनों फॉर्म में ये अवेलेबल होता है। तो इसे जैसे सर्दी खांसी हो रहा है तो इसे दे सकते हैं हम। ठीक है, सर्दी बोलिए, तो सर्दी खांसी में ये यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, ग्रुप की बात किया जाए मतलब ये बी कंपनी है मतलब, और ये सर्दी खांसी जुकाम में बहुत अच्छा काम करता है। और इसके साथ एंटीबायोटिक का यूज कर सकते हैं, जैसे एजिथ्रोमाइसिन का यूज कर सकते हैं। और बच्चा पे डिपेंड करता है कितने साल का है, फिर हमें कमेंट करें, हम बताएंगे उसके लिए। और लियोसेट्रिजिन हम मोनोलोकास्ट में यूज कर सकते हैं। सर्दी खांसी हो रहा है, बेहतर रिस्पांस के लिए हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, उसके लिए रिप्लाई 24 आवर्स देने की कोशिश ज़रूर करेंगे। धन्यवाद।